निकल चुके हैं हम और वो आ रहे हैं दोनों, क्योंकि उस बाइक को काफ़ी टाइम हुआ नहीं है राइडिंग के लिए। ओ भाई आ गए भाई दोनों। तो वही भाई आगे खड़ा है, जहाँ तक है खड़ा मिलेगा या आया नहीं होगा, आया नहीं है। ओ माय गॉड, कोई नहीं, फ़ोन करते हैं भाई को, आ जाएगा वो। तो दोस्तों देख रहे हो भाई आ चुका है, भाई के साथ चलते हैं आगे। तो चलते हैं एक तो देख रहे हो आज हो गए 4 राइडर, वरना पिछले हफ्ते तो हम भाई और मैं गए थे R15 वाला भाई, और अब भाई नए, अभी तक भाई की नंबर प्लेट भी नहीं आई है। तो दोस्तों नोएडा हमने एंटर कर लिया है।